सब लोग बैठ जाओ और आज का सबक सुनो। आज का सबक है, हमें यह याद रखना चाहिए कि आशावादी विचार हमेशा सफलता दिलाती है और निराशावादी विचार हमेशा हार। कहानी सुना के समझाओ ना रानी माँ। ठीक है, दूध पियो और कहानी सुनो। पियो, तुम भी पियो। कहीं एक बड़ा विशाल पेड़ था जिस पर तरह तरह की रंग बिरंगी तितलियां रहती थीं। होली के त्योहार का दिन था। सभी तितलियां मगन होकर होली खेल रही थी। होली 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 है, तितलियों की होली है, खेले कूदे नाचे गाए हम, ऐसा दिन है ये होली है, सूखे रंग पूरा खुल के, और होली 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 है, तितलियों की होली है, खेले कूदे नाचे गाए हम, ऐसा दिन है ये होली है। दूसरी तरफ लाली प्यूपा से तितली बनकर बाहर निकल रही थी। धूम मस्ती के माहौल में भी लाली उदास थी। क्योंकि बेरंग पंख इसके। लाली, लाली लाली लाली, वेलकम। गिगी, हाँ, बहुत खुश हूँ तुझे देख के। चल होली खेलते हैं। गिगी, हाँ, मैं कहाँ उड़ पाऊंगी? मेरे पास तुम्हारी तरह रंगीन पंख नहीं है ना। अरे उड़ने का रंग से क्या लेना देना? तेरे पास पंख तो है, तो बिल्कुल वैसे ही उड़ सकती है जैसे मैं। उड़ के देख, अभी पता चल जाएगा। मैं नहीं मानती। अरे उड़ के तो देख। ठीक है, तू कहती है तो ट्राई करके देखती हूँ। हाँ, कहा था ना। एक और बार ट्राई कर। अरे लाली, मैं तो भूल गई थी। आई एम सॉरी। तो सही थी, रंगीन पंख वाले ही उड़ सकते हैं। वही तो। कोई बात नहीं, कल उड़ लेना। कल भी तो पंख बेरंग ही होंगे। क्या तुझे नहीं पता? क्या? यही कि हम सबके पंख पहले बेरंग ही थे। हाँ? एक रात बीत जाए तो ही रंग चढ़ता है। अच्छा, कल सुबह मेरे भी रंगीन पंख होंगे, मैं भी उड़ूंगी। हाँ, होली है भाई, होली है। होली है भाई, होली है। गिगी के आश्वासन से लाली में एक उम्मीद की किरण जागती है। अपने पंख के रंग को बदलता देखने की उत्सुकता में उसे नींद नहीं आती, पर कुछ समय तक जागने के बाद अचानक उसकी आंख लग जाती है। अगली सुबह गिगी उसे उठाने आती है। अरे लाली उठ, चल। हाँ, ये रंगीन हो गए पंख। ओह, गिगी, गिगी, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। मी टू। चल चल अभी उड़ते हैं। हाँ, पहले मैं। लाली, मेरे पीछे आ। कहाँ? आ ना। गिगी, कहाँ जा रही हो? गिगी, ओ गिगी। ले, यहाँ बैठी है। क्या उड़ान भरी है तूने? देखा रंग का कमाल? कैसा रंग? ये मेरे पंख के रंग। रंग कैसे उड़ गया? रंग मैंने लगाया। हाँ? रात के अंधेरे में गिगी लाली के पंख को रंग से रंग देती है ताकि सुबह जब वह उठे तो उसे यह लगे कि सच में उसके पंख रंगीन हो गए हैं। हाँ, पर क्यों? कल तक तुम्हारी सोच ये थी कि अगर तुम्हारे पंख रंगीन होते तभी तुम उड़ सकती थी, लेकिन आज तुमने बेरंग पंख के साथ भी वही उड़ान भरी जो रंग के साथ भरने का तुम्हारा विश्वास था। मतलब साबित हुआ ना कि आशा सफलता दिलाती है और निराशा केवल हार। हाँ, मान लिया। फिर से उड़े? चलो।